हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू स्नेहा गुप्ता रेसिपीज़ एंड वीलॉग्स चैनल। और आज का रेसिपी है विंटर स्पेशल ब्रेकफास्ट। यस, आज मैं आलू गोभी और मटर की फ्राइड लिट्टी बताने वाली हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट होता है खाने में, और इसे आप विंटर्स में अगर बनाओगे तो लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। इसे आप शाम के टाइम में चाय के साथ सर्व करो तो बहुत ही मज़ा आता है। और सबसे मज़ेदार बात है, ये मैं पूरे आटे से बनाने वाली हूँ, तो ये बहुत ही हेल्दी भी है। तो सबसे पहले हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें एक ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद जब ये गर्म हो जाए, इसमें 1/4 टीस्पून जीरा, 1/4 टीस्पून सौंफ, थोड़ी सी हल्दी, और इसमें हम आलू और गोभी 1 कप आलू और 1 कप गोभी डालेंगे। इसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे हमें तब तक कुक करना है जब तक ये थोड़ा सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसे आप कवर करके भी कुक कर सकते हो मीडियम फ्लेम में। आटा लगा लेते हैं हम पहले। तो आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 से 2.5 कप आटा लिया है, और इसमें हम अजवाइन डालेंगे और कलौंजी डालेंगे थोड़ा सा। इसके बाद इसमें हम सॉल्ट डालेंगे, 1/2 टीस्पून सॉल्ट मैंने यहाँ पे ऐड किया है, और थोड़ा सा मोयम डालेंगे। तो मोयम 1/4 कप आप मोयम डाल सकते हो, या फिर आप मोयम चेक भी कर सकते हो। इसके लिए हम पहले आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इसके बाद इस तरह से मुट्ठी में बांध के देखेंगे। अगर ये नहीं बंधता है, इट मीन्स इसमें थोड़ा मोयम और पड़ेगा, और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये देखिए, ये अच्छे से बाइंड हो रहा है, तो इसमें मोयम परफेक्ट है। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और इसे थोड़ा थोड़ा करके अच्छा सा सॉफ्ट आटा गूंथ लेंगे। ध्यान रहे, मोयम अगर कम रहेगा तो लिट्टी बहुत सख्त हो जाएगा, इसलिए मोयम हमें अच्छे से चेक करके डालना है। तो अच्छे से पंच करते हुए हमें आटे को गूंथ लेना है। तो आटा गूंथ चुका है, इसे मैंने ढक के साइड रख दिया 15 मिनट्स के लिए। और स्टफिंग भी ऑलमोस्ट रेडी है, भून चुका है आलू और गोभी। तो इसमें हम मटर ऐड करेंगे अब। तो ये फ्रेश मटर है, और इसे अब हमें इसमें डालना है। और थोड़ा हल्दी हम इसमें और ऐड करते हैं, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, और इन दोनों को अच्छे से कुक कर देंगे। मटर सॉफ्ट होने तक हमें इसे थोड़ा कुक करना है। इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला, गोलकी पाउडर और अचार का मसाला डालेंगे। अचार का मसाला की रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, पिकल मसाला। और इन सभी को जैसे मिक्स करने के बाद इन मसालों को हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे, ताकि ये फीलिंग्स में हमें कोई दिक्कत ना हो। इसमें कटे हुए हरी धनिया और मिर्च भी डालें। तो स्टफिंग रेडी थी, मैंने उसे साइड कर दिया है। और आटा भी ऑलमोस्ट सेट हो चुका है, इसे मैंने इक्वल पोर्शन में बॉल की तरह डिवाइड कर दिया है। और इस तरह से हम बॉल लेंगे, और इसके बीच में हमें इस तरह से होल बनाना है। जैसा हम लिट्टी बनाते हैं उसी तरह हमें इसे बनाना है, और इसके बीच में स्टफिंग डाल के और इसे हमें कवर कर देना है। ऊपर से अच्छी तरह से सील कर दे प्रेस करते हुए, और एक लिट्टी बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसी तरह हम बाकी के सारे स्टफिंग्स करके लिट्टी बना के तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक ड्रॉप आटे की डाल के देखा था, और आटा ऊपर आ रहा था, इट मीन्स ये तेल परफेक्ट है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, नहीं तो ये लिट्टी में बबल्स आ जाएंगे। तो तेल बिल्कुल हल्का गर्म होना चाहिए। और इसमें हम एक बार में मैंने यहाँ पे 6 ही लिट्टी डाला है। बहुत ज़्यादा हमें इसमें क्राउड नहीं करना है, नहीं तो लिट्टी अच्छे से नहीं फ्राई होगा। और मीडियम फ्लेम में थोड़ा देर तक इसे हमें कुक होने देना है। उसके बाद हाई फ्लेम करते हुए इसे गोल्डन होने तक हमें कुक करना है। तो ये अच्छे से जब तक डीप फ्राई हो जाता है, हमें इसे चलाते रहना है। तो ये देखिए, कलर इसका बिल्कुल परफेक्ट गोल्डन कलर का आ चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। तो देखा आपने, कितना आसान है ये लिट्टी बनाना, और ये बनके बिल्कुल मिनटों में तैयार हो चुकी है। इसके लिए स्टफिंग पहले से भी बना के रख सकते हो, और आटा गूंथ करके इसे फौरन बना सकते हो। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी वेजिटेबल लिट्टी की भी रेसिपी चाहिए तो वो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। अगर आपको मेरा आज का ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो जल्दी से लाइक, शेयर एंड मुझे कमेंट्स लिखना ना भूलें। मुझे आपके कमेंट्स कर
इंतजार रहता है और मैं सारे कमेंट्स का रिप्लाई जरूर करती हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको मिले नोटिफिकेशन सबसे पहले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपीज या वीडियोस अपलोड करूँ। मिलते हैं कुछ नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज के साथ। टिल देन बाय बाय, हैव अ नाइस डे, हैप्पी कुकिंग।